तो आज जानेंगे DDH के बारे में। देखिए DDH के क्या होता है, फ़ोटो वगैरह सब कुछ देता है, मगर आवाज़ चरचराता है, बहुत आवाज़ कम देता है, धीमे देता है। कस्टमर का कहना ये है, ठीक है। तो आपको कैसे ठीक करना है इसको, तो आज इस वीडियो में बताएंगे आपको कैसे ठीक करना है। आपको आवाज़ कम दे, टीवी में कॉर्ड चेंज कर दिए, सब कुछ कर दिए भाई, आवाज़ नहीं दे रहा, बहुत कम आवाज़ दे रहा है, चरचरा रहा है आवाज़। तो उसको कैसे ठीक करना है, तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कैसे ठीक करना है आपको। तो सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं DDH। देखिए DDH है ये, और आवाज़ नहीं देने के कारण तो देख सकते हैं ये जो IC होता है, ये IC देखिए, ये IC ख़राब हो जाता है। और ये IC आपको कहाँ मिलेगा, आप किसी ख़राब बोर्ड में से आप निकाल के लगा सकते हैं। तो चलिए हम निकाल के लगाते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट प्यार से जुड़ के, नहीं तो भाई फॉलो कर लीजिए आपको। देखिए ख़राब बोर्ड है, इसमें IC लगा हुआ है, देख सकते हैं। देखिए ये लगा हुआ है IC। चलिए उखाड़ते हैं अभी। देखो हार्ड मशीन है, ठीक है, इससे हम उखाड़ेंगे। देखिए मशीन से, ठीक है। देख सकते हैं निकाल लिए हैं IC, ठीक है। और इसमें उल्टा सीधा रहता है, तो कभी तो बिंदु होगा, बिंदु इस साइड में बिंदु टाइप के होगा, टिकली चाहिए तो सीधा होगा, इधर होगा, ठीक है। तो इसी हिसाब से देखिए ये टिकले ना, देखिए टिकली यही साइड रहता है, यही साइड रहेगा हमेशा, तो ध्यान से लगाना है, ठीक है। चलिए इसमें उखाड़ते हैं। पहले साफ कर लेंगे, ये नहीं जो चलिए फ्रेंड हम लगा लिए हैं। अब आप चेक करते हैं, चेक करना है तो आप कस्टमर के घर पे जाना पड़ेगा। चलिए वैसा ही वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कमेंट पैसे जो कीजिए भाई, नहीं है तो फॉलो कर लीजिए। यूट्यूब पर देख लीजिए तो भाई फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, जाओ लौटा।
तो देख सकते हैं फ्रेंड, पूरा साफ कर लिए हैं पूरा अच्छी तरह। देखिए पूरा अच्छी तरह साफ कर लिए, कचरा जितना था उतना। और